Hello everyone. अपने सब मानो कि हमें ला चैनल दे हमें ला फैमिली ला चैनल दे दिखा तो बिशी खुशी है और आज तो सैटरडे हमें ऑफिस भी जाना है जी तो मैं आफ्टर वर्किंग फॉर 2 months तो मुला फर्स्ट लीव हो हमें तो किले लीव दिशे को ले दो हमें ला स्कूटी मुझे मान दिए 2 months तक तो मुझे मोटो पुरुषे तो ताकि रिपेयर कर ले दो हमें ला काम ऐसे तो अपने की दिखाई दो कि रिपेयर कर ले ऐसे तो ऐसे मुला सुजुकी बर्गमैन दो स्ट्रीट 2018 ला मॉडल लिटरा तो सभी ने सफा कर ली ना एक बार लिटरा हो जाए और टाइम ही ना पाया मैं जाना सफा कर ली तो मुझे क्या बनाओ ले सुगली दो तला दो सभी ब्रेक तो है दो काम नुकरी जा से तो तला शू खत्म होना था वो तला केबल भी बिया से तो दो भी पारे ले रिपेयर करो पाइसे गुले एंड देन मुला जो किक एवरी मॉर्निंग दिखता है दो स्टार्ट न हो किक तो दो रिपेयर करो और हमें सस्पेक्ट करा तो मुला बेल्ट नली दो बेरिंग था ना दो जगह दे बिया था वो किले स्टार्ट कराम दो तक साउंड तक कर करना है टायर फाले हमें भी स्कूटी ला दे तो मन प्रोफेशनल दो न हो ले जाइना जे जानी वो ताला वीकनेस की है ताई की बिया होइना से बाल तो बिशी बाल আছে सुजुकी बर्गमैन हमें की बिशी मोटो कुरिशी दे ले भी एक ताला वीकनेस तो क्या है ले तो ताला पार्ट्स कम पाओ ले बिशी दिखता है दे नुले चलाओ ले तो मस्ती है तो हेवी है ना तो जाओ जा तो कीप वाचिंग विदाउट स्किपिंग तो गाइस फाइनली पुंजी से इधर दीदी ला कोड़ा इना से तो ये रहा ताला मुला माइकिला दीदी ला बचा के लो इना जाओ यहाँ ना मुझे जाना रिपेयर करो ताकि के लिए रिपेयर करा सके तो ताई सभी ना लोड बहुत भारी ताई वाही बुखी ना हमें कमा ऐसे तो कमा तो लब तो फैलाओ ले हुई तो के लिए बचा ना से तो जाना रिपेयर करो ताकि मॉर्निंग टाइम दे इसी ताकि ट्रैफिक तो ना Not overtake right there. Tapay sila eh. Ano break na kailaw sila eh. Bujan na uri mo. तो अभी पुंजी से तो लोकेशन दो अमारिस ना अमारिस ला जगह फले अमारिस होटल ला ठीक ऑपोजिट है तो लुजा दो तमसो लुजा ले से ये सिक्सर नाम दो राइडर्स चॉइस है तो अपने भी ये रहा भी स्कूटी बनाओ ले से रिपेयरिंग रो ले से तो ठीक नीचे दे से इस दुकान दो से तो मालिक तो मुला स्कूटी लेना होला से तेरे पार्ट्स भी सब होला से दो केबल ना मुला ब्रेक केबल Eh, malig yan din sir. तो सामान दो ना से Malig mo yun sir. ओए नूप ये तो मोबाइल खान और तो ना मोबाइल पार्ट्स खान ना जाने दे स्कूटी ला अपने ने साइड ली बाइक खान ना से बाइक स्कूटी अरे फाले भी देखो वैसे आता तो मुला हेलमेट and then much later. तो स्कूटी बनाओ था क्या तो बनाई दीजिए तला की को ब्रेक शू ना आज ब्रेक शू बनाई से और तारे मोबाइल चेंज करिए गियर ऑयल और की बनाई से Mobile gear oil and then air filter. एयर फिल्टर भी सफा करिए तो बेल खान सब ठीक ठाक आसे तो तार वही सब करी दे दुकान भी छाए तो जगह तो लोकेशन तो को लो उल्टा आसे ले आपने की मुला वीडियो दिखाई दीजिए तो आपने हम भी लाइक की बनाओ ले ऐसे गुले तो पार्ट्स खान भी लगे गुले तो क्वाश ना दुकान दे तो ना से तान आजकल नतून खुले आसे दुआ पार्ट्स खान दे मान नाय लेबी काली पर्सन तो आई जाओ तो अपने अंदर दुकान तो विजिट कर ले ना पाओ भी ताई क्वाश ना प्राइस तो कितना से ऑनलाइन ला प्राइस ना Online price mo di mo. ऑनलाइन प्राइस पर दी दे तो अपने ऑनलाइन दे ऑर्डर करना मान धीरे रुखिना टाइम वेस्ट करा गुले तांगो दे लुलुबी केले तान दो रिटर्न पॉलिसी भी है लाइक सामान तो ठीक ना था केले ऑनलाइन दे तो क्वाश ना रिटर्न पॉलिसी नहीं दे रिटर्न पॉलिसी ना था क्या भी ऐसे सामान खान के लिए आमी भी करे ऐसे तो दुकान विजिट करना पड़ेगी तला नाम दो तमसे ना Yeah. 왜 뜸서제
तो मैं तला नंबर भी डिस्क्रिप्शन में दी दीबो तो अपने अंदर ये कॉल भी करना हो पारो तो आज ला काम तो खत्म हमें तो उला जाओ तो घर जाना फैमिली भी दिखाई दे अपने अंगे कीप वाचिंग तो गाइस मुला यूट्यूब ते लेला फोन दो तो दे इतो मुला यूट्यूब जर्नी ते हेल्प करसे तो पूरा भांगिना से बस स्टिल फंक्शन करे से दुबा तो बाल था टाइम दे डिस्प्ले फंक्शन नकुर जाए दो रिकॉर्डिंग कर ले दिक्कत पाए इटा तो चुले से तो रिपेयर कर लगे दिबी तो दुबा ही रिकॉर्ड करा जा मी इतो कितना भांगिसे गुले तो আমি তো ডেলিভারি লা কাম কৰাম দে গিৰাই দিছি তো গিৰাই দিয়া তো পটৰলা ভিতৰতে গুছা তো ঘৰি আম দে চিপাই দিয়া তো লাগবাল ডিসপ্লে চিপা তো চিপাইছে হলিবি সব তো ভাঙি নাই সবই সব ভাঙিছে হলে তো চুলু থাকে নাই খতম হৈ থাকিছে ফোন হলে ফাংশন কৰা যায় দেৱা বেছি খুশি আছে আমি লা ব্ৰেক বেন্ড অলপ সলপ হলিবি ৰিপেয়াৰ কৰিছে কেলে সামান পাবলৈ অলপ দিগদাৰ হৈছে সামান নাপাই গৱা যে এতে সব অৰ্ডাৰ কৰিব লাগে ডিমাপুরে হয়েছিল তো ফুল সার্ভিসিং পারে হলে ডিমাপুরে যাওয়ার টাইমই নাই মানডে টু স্যাটারডে আমি ডেলিভারি কাম করে তো আজ কোনো রকম ছুটি মাগি না আমি রিপেয়ার করে আছে তো এটা সাইডে বেশি খুশি তাই সব সলভ বলে বানাব পারা তো মেন কি বিয়া দাগিছে তখন সব বানাই দিছে তো আপনাকে মোলা মাইকি দেখাই দিব বাচ্চাকে দেখাই দিব বেশি দেরি হয়েছে তাকে পাওয়া নি দেখা সো বেশি দেরি হয়েছে মা ফ্যামিলি বাল নি দেখা লাইক স্পেশালি নিউ মানুষ আহান কোন আসনা ভাবি দেখিব তো ইন্ট্রোডিউস করে আছে আর পর Sunaba, Dangor wala do, currently class 4. Mula next pacha, daughter do ayan la, wapang yan la today. Tai class 1. Aro mula beautiful wife, Sarah. Say something about my Scooty, our Scooty I mean. Oi, mala family bi bishi struggle gurna hai se. Kile man expensive world de do, pusa na lagi do ko corona pare do. Yes. Oi, mui Scooty lover ase inam ko ali hoy. Kile mui outside de ta din de Scooty bra accident hobi se do bishi pui ina da hi jese. Olibi aste mui Scooty ke morom gori hi jai je ita. Kile mane itu Scooty bra hi ma ji family da na sama bolibi earning gori start hoise. Aro mula moda bi itu Scooty do tai ni chorla pachanis na offer morom gori ase. Moda do. So hopre long run de itu Scooty to lasting jabo hoy na aro mala family channel kiman din chai se apne sab ke thank you so much hoy kuma manon gari do boring bi ho bare hobi kuma do miss na borna regularly sai se to mala family sai fin bra apne ke ku diule nai hobi mala family prayer le apne sab ke uphold kibo oda to koi thekle bi khatam bi na ho de ida do ra dibi ose mami ni lage se kuma ole dai mo se Next video de abyan sab ke aru log korbo so stay tuned and God bless you all So manege bye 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 see you